ओम नमः शिवाय। नमस्कार दोस्तों। आपके नाम का अक्षर आपके व्यक्तित्व और आपके स्वभाव दोनों पर अपना प्रभाव डालता है। नाम का अर्थ तो आपके स्वभाव का ही परिचय करवा देता है, लेकिन आपका नाम किस अक्षर से शुरू होता है यह बात भी खास महत्वपूर्ण होती है। दोस्तों, हर नाम का कुछ न कुछ अर्थ जरूर होता है और यह अर्थ आपके जीवन पर सार्थक भी बैठता है। यही वजह है कि हर माता पिता अपने बच्चे का नाम बहुत ही सोच समझ कर रखते हैं, लेकिन नाम शुरू किस अक्षर से होगा यह तो आपकी कुंडली से ही पता चलता है, जो आपके जन्म के समय ही निर्धारित हो जाती है। नाम का अर्थ आपके जीवन की परिभाषा व्यक्त करता है और नाम का अक्षर आपके व्यक्तित्व को। व्यक्ति के नाम का प्रभाव व्यक्ति के जीवन पर भी गहरा पड़ता है। ऐसा हमारे भारतीय संस्कृति में भी माना जाता है कि नाम का प्रभाव व्यक्ति के रहन सहन, व्यक्तित्व और स्वभाव पर गहरा पड़ता है। ज्योतिष शास्त्र भी इस बात को मानता है। ऐसे में अगर कोई व्यक्ति चाहे तो अपने नाम के पहले अक्षर के आधार पर अपने बारे में बहुत कुछ जान सकता है। यदि आप किसी व्यक्ति से दोस्ती कर रहे हैं तथा आप उसके बारे में अनुमान लगाना चाहते हैं कि उसका स्वभाव कैसा है, तो आप उसके नाम के पहले अक्षर के आधार पर इस बारे में पता लगा सकते हैं। तो दोस्तों, जिस प्रकार से व्यक्ति के नाम का अर्थ उसके लिए महत्वपूर्ण होता है, ठीक उसी प्रकार से नाम का पहला अक्षर भी महत्वपूर्ण होता है। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि एन नाम वाले लोग कैसे होते हैं। दोस्तों, एन नाम वाले लोगों का तात्पर्य उन लोगों से है जिनके नाम का पहला अक्षर अंग्रेजी के एन अक्षर से शुरू होता है अथवा हिंदी के न अथवा ना से शुरू होता है। तो अगर आपका नाम भी एन अक्षर से शुरू होता है और आप जानना चाहते हैं कि एन नाम वाले लोग कैसे होते हैं, तो आइए इस बारे में जानकारी लेते हैं। दोस्तों, हर अक्षर की अपनी अंकीय ऊर्जा, तरंग और प्रभाव होता है। आपका नाम किस अक्षर से शुरू होता है, इससे आपके व्यक्तित्व के बारे में कई संकेत मिलते हैं। एन अक्षर को अंक 5 के बराबर माना जाता है। अंक 5 कल्पनाशीलता, आजाद और आनंद को प्रतिनिधित्व करता है। जिन लोगों का नाम एन अक्षर से शुरू होता है वे बहुत ही एक्टिव, गैर पारंपरिक सोच के होते हैं। एन नाम वालों को अपनी लाइफ में हमेशा परफेक्शन चाहिए। ये बहुत आलोचक किस्म के होते हैं और इसलिए इन्हें आसानी से कोई पसंद नहीं आता है। इन्हीं अपनी अपेक्षाओं के मुताबिक पार्टनर मिलता है तो ही रिलेशनशिप में आते हैं। जिन लोगों का नाम एन अक्षर से शुरू होता है वे स्वभाव से ही रिसर्चर किस्म के होते हैं। ये बहुत ही इंटेलिजेंट, कल्पनाशील, बहुमुखी प्रतिभा वाले होते हैं। एन नाम वालों के अंदर खुद को आसानी से परिस्थिति के हिसाब से ढालने की क्षमता होती है और इसीलिए ये कई बार अचानक से किसी चीज को रोककर पूरी तरह से दूसरी दिशा की तरफ चल पड़ते हैं। एन नाम वाले लोग कई बार बहुत ही अनप्रेडिक्टेबल होते हैं। इनके बारे में कुछ भी कहना आसान नहीं होता है। सांसारिक आकर्षण इन्हें पसंद होता है। अंक 5 की ऊर्जा इन्हें आशावादी और व्यावहारिक बनाती है। एन नाम वाले लोग भावुक किस्म के होते हैं, जिन्हें प्यार करना और पाना पसंद होता है। ये बिल्कुल भी सेल्फिश नहीं होते हैं। अपने दिल के करीब लोगों के लिए ये सब कुछ करते हैं। एन नाम वाले लोग अपनी लाइफ में बदलावों का दिल से स्वागत करते हैं। इन्हें विचार, सोच और अपनी लाइफस्टाइल के लिए आज़ादी चाहिए। ऐसे लोग बहुत ही संवेदनशील होते हैं और इनकी संवाद करने की क्षमता बहुत अच्छी होती है। एन नाम वाले लोग प्रकृति से कलात्मक होते हैं। इनकी रुचि लेखन या दूसरे कलात्मक कार्यों में होती है। एन नाम वाले लोग लीक से हटकर चलने वालों में से है। जीवन के सबसे प्रचलित और पारंपरिक चीजें भीड़ में शामिल होना इन्हें पसंद नहीं है। एन नाम वाले लोग हमेशा कुछ न कुछ खोजते रहते हैं। इन्हें एक्सप्लोर करने में बहुत मजा आता है। एन नाम वाले लोगों का एक नकारात्मक पक्ष यह है कि कई बार ईर्ष्यालु हो जाते हैं। यही इनके व्यक्तित्व की सबसे बड़ी कमी होती है। एन नाम वाले व्यक्ति दिखने में बेहद आकर्षक होते हैं और प्यार के मामले में काफी रोमांटिक और फ्लर्टी किस्म के होते हैं। एन नाम वाले लोग अपने पार्टनर के साथ लॉयल रहते हैं। एन नाम वाले व्यक्ति संपन्न होने के साथ साथ बेहद महत्वाकांक्षी भी होते हैं। खुद को कैसे बेहतर बनाए और कौन सा ऐसा काम करे जो बेहतर होगा, वह इस बात का खास ध्यान रखते हैं। इन्हें हर काम में परफेक्शन पसंद होता है और अपने से जुड़े सभी लोगों को भी परफेक्ट बनाना चाहते हैं। इन लोगों पर माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है और इसलिए इन्हें पैसों की कभी कमी नहीं होती। मनमौजी होने की वजह से इन लोगों का किसी एक नौकरी पर ज्यादा दिनों तक टिके रहना मुश्किल हो जाता है। नमस्कार दोस्तों, व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी आवश्यक होता है।
अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में भी अधिक सफलता प्राप्त होती है। परंतु कई बार ऐसे देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाएं घटित होती है जिनकी वजह से उनको बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है। दरअसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजें होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है, हमारे जीवन को प्रभावित करते हैं और उन चीज़ों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीज़ें नज़र नहीं आती। वह चीज़ें हमारे चारों तरफ अजीब सा घेरा बना के रखती है, परंतु हम उनको नहीं देख पाते। इन चीज़ों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारात्मकता फैलती है, जिसकी वजह से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है। हम पूरी तरह से कंगाल हो सकते हैं। हम सोचते हैं हमारे जीवन में हमारी ग्रोथ नहीं हो रही है, लेकिन हम इन चीज़ों पर ध्यान नहीं देते। दोस्तों, इन चीज़ों पर ध्यान देना ज़रूरी है और वो चीज़ें अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ। अगर आप कहीं बाहर से आते हैं और अपने जूते चप्पल इधर उधर कहीं भी उतार देते हैं तो यह अशुभ होता है, क्योंकि इधर उधर जूते चप्पल उतारने की आदत की वजह से आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटें उत्पन्न होती है। इनसे उन्नति में बाधा आती है। इसलिए आप अपने जूते चप्पलों को उनकी जगह पर ठीक प्रकार से रखें। दोस्तों, काफ़ी लोगों को इस तरह की आदत होती है, कहीं से भी बाहर से आते हैं, कहीं पर भी जूते चप्पल फेंक देते हैं, कहीं पर भी उतार देते हैं। कुछ लोग तो घर के एंट्री के मेन डोर के सामने जूते या चप्पल डायरेक्टली उतार देते हैं। यह तो बहुत ही गलत है। साथ ही कुछ लोग जूते चप्पल उल्टे रख देते हैं, उस पर ध्यान नहीं देते। लेकिन इन चीज़ों पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी होता है और जूते चप्पल हमारे जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करते हैं। दोस्तों, ध्यान रखें, जूते चप्पल हमेशा साफ सुथरे रखें और उनको उनकी जगह पर रखें। उनके लिए एक स्थान बनाएं, उस स्थान पर रखें। अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है, वहाँ पर उन्हें रखें। साफ सुथरा रखें। जूते चप्पलों को उनकी जगह पर कुछ इस तरह से रखें तो कि देखने में भी अच्छी लगे। अगर वो चीज़ें देखने में अच्छी लग रही है तो उनसे निगेटिव एनर्जी उत्पन्न होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी। तो दोस्तों, इस बात का ध्यान ज़रूर रखें। साथ ही दोस्तों, एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत ज़रूरी होता है। हमारे घर के छत के ऊपर जिन चीज़ों का काम हमें नहीं होता है उन्हें हम घर के छत के ऊपर रख देते हैं। ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के छत के ऊपर कबाड़ जमा दिखता है। जी हाँ, जो चीज़ें हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है उनको हम घर के ऊपर रख देते हैं, लेकिन वो चीज़ें तो काम में नहीं आती। हमारे जीवन पे वो चीज़ें बहुत ही गहरा नेगेटिव इफेक्ट डालती है। इसलिए हमारे घर के ऊपर का जो भी एरिया है वह पूरी तरह से साफ सुथरा रखें। जी हाँ, साफ सुथरा रखना है और एक भी बिना काम की चीज़ हमारे घर के ऊपर नहीं रखनी है। दोस्तों, नहीं तो हम जीवन में मेहनत करते ही रहेंगे और हम जितना पा सकते हैं उतना नहीं पा सकेंगे, क्योंकि यह चीज़ें कहीं ना कहीं हमारे जीवन में हमें पीछे रखेंगी। इस वजह से घर के छत को पूरी तरह से साफ रखें, पूरी तरह से साफ सुथरा रखें, क्लीन रखें। साथ ही दोस्तों, हम हमेशा देखते हैं घर के ऊपर जाने के लिए जो सीढ़ियाँ है उन सीढ़ियों के नीचे जो जगह होती है वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है। वह जगह ही ऐसी है कि सामान को खींच ही लेती है। वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान तो मिलेगा ही। जिन लोगों को पता नहीं है उनके घर आपको सामान मिलेगा ही, लेकिन जिन्हें पता है वो लोग हमेशा सीढ़ियों के नीचे की जगह साफ सुथरी रखते हैं और एक भी चीज़ आपको वहाँ नहीं मिलेगी, क्योंकि अगर हम सीढ़ियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नति होना बहुत ही मुश्किल है। जी हाँ, इन सीढ़ियों के नीचे कूड़ा कचरा कबाड़ अगर हम जमा करके रखते हैं, कोई भी सामान रख देते हैं, तो उस वजह से माँ लक्ष्मी हम पर प्रसन्न नहीं होती। माँ लक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज़्यादा कम हो जाती है।
तो दोस्तों इन चीज़ों पर ध्यान रखें। हमारे घर की जो सीढ़ियाँ होती है उनके नीचे की जगह हमेशा साफ सुथरी रखें, क्लीन रखें। साथ ही दोस्तों आपके घर में कोई ऐसी चीज़ मौजूद है जिसका आपको काम नहीं है, जैसे टूटे फूटे बर्तन, आईना, तस्वीरें, इलेक्ट्रॉनिक सामान, सोफा, कुर्सी, टेबल, पलंग, घड़ी, झाड़ू, गमला इत्यादि को आप इन सामानों को अपने घर से तुरंत ही बाहर निकाल दीजिए, वरना इनसे आपको बहुत बड़ी परेशानी हो सकती है। आपको यह चीज़ें कंगाल बना सकती है। तो घर में ऐसी चीज़ों का होना शुभ नहीं माना गया है। इनसे धन की देवी माता लक्ष्मी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है। इन चीज़ों से आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है और इस वजह से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है। व्यक्ति के मन में चिड़चिड़ाहट होती है, छोटी छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है। आप जो भी कार्य करते हैं उनमें आपका मन नहीं लग पाता है। इस व्यक्ति का जीवन घर में मौजूद इन चीज़ों की वजह से अंधकार में डूबने लगता है। इसलिए आपको घर में बिना काम की चीज़ें, कूड़ा कचरा नहीं रखना है। दोस्तों एक और ख़ास बात है, हमारे घर में मकड़ी का अगर जाला है तो वह बिल्कुल भी शुभ नहीं है। जी हाँ, वह अशुभ माना जाता है। घर में मकड़ी का जाला होना अशुभ है। इनसे आपके अच्छे दिन भी बुरे दिन में बदल सकते हैं, क्योंकि मकड़ी अपना जाल शिकार को फंसाने के लिए बनाती है। और अगर आपके घर में मकड़ी का जाला है तो इससे आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव अधिक बढ़ता है और वास्तुशास्त्र के अनुसार इससे सकारात्मक ऊर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारात्मक ऊर्जा बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इसलिए आप अपने घर को हमेशा साफ सुथरा रखें। कम से कम 1 महीने में घर के हर कोने की आप सफाई जरूर करें। हाँ, वैसे तो 1 हफ्ते में आप सफाई करनी ही चाहिए, कि ना हो सके तो 1 महीने में आपको घर पूरी तरह से साफ करना चाहिए। मकड़ी के जालों को अपने घर में खास करके नहीं बनाने दे। दोस्तों मुख्य द्वार भी हमेशा साफ सुथरा रखें। मुख्य द्वार को हमेशा सजाया जाता है, क्योंकि मुख्य द्वार से ही हमारे घर में लक्ष्मी का प्रवेश होता है। तो मुख्य द्वार को साफ सुथरा रखें और सजा कर रखें तो बहुत अच्छा रहेगा। इससे मानसिक रोग और घर की परेशानियां दूर हो जाएगी, धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आय के नए स्रोत भी खुलने लगेंगे। धन्यवाद।